होनर 95G या कोई और मॉडल है तो उसके अंदर आप नोटिफिकेशन टोन को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर नोटिफिकेशन टोन को चेंज करना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है और यहाँ से हल्का सा नीचे जाना है। साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन शो होगा, इस पर आपको टैप कर लेना है और जैसे आप यहाँ से नीचे जाओगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन पर टैप कर लेना है। जैसे इस पर टैप करोगे, अगर आपको यहाँ पर वाइब्रेशन से ऐड करना है तो आप यहाँ से वाइब्रेशन से ऐड कर सकते हो। इस तरीके से अलग अलग वाइब्रेशन है, या आपको कोई भी वाइब्रेशन नहीं चाहिए तो आपको यहाँ पर नन पे टैप कर देना और बैक कर देना है। जैसे बैक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन शो होता है म्यूज़िक ऑन डिवाइस, यानी कि आपने कोई गाना डाउनलोड कर रखा है, आपको वो लगाना है तो उसके लिए आपको करना है इस पर ऐसे टैप कर लेना है। जो भी गाना आपने डाउनलोड कर रखे होंगे सारे सारे यहाँ पर शो हो जाएंगे, आपने रिकॉर्डिंग कर रखी होगी वो भी शो हो जाएगी। तो आपको करना है इसे टैप कर देना है और यहाँ से बैक कर देना है। जैसे ही बैक करोगे आपके यहाँ पर है नोटिफिकेशन टोन है वो सेट हो जाएगी। अगर आपको ओरिजिनल लगानी है अपने होनर की तो इधर इस तरीके से लगा सकते हैं यहाँ से। तो ये हमारा सॉन्ग हो गया जो हमने वहाँ पर सेट करा था, तो यहाँ पर हमारी ओरिजिनल हो गई। नेचुरल में से करना है तो मैं इसकी ओरिजिनल लगा लेता हूँ। इस तरीके से होनर की हमारी सारी ओरिजिनल टून है। तो इसी तरीके से अपने फ़ोन के अंदर नोटिफिकेशन टोन को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।